नाजरीन, ग्रीन लाइन मेट्रो बस सर्विस का इंफ्रास्ट्रक्चर 90% मुकम्मल हो चुका है, जिसका आगाज़ 2016 में हुआ था, जो कि कराची के लिए संग मील की हैसियत रखती है, जिसकी अपडेट्स आज आप इस वीडियो में देख सकेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले PS स्पोर्ट TV को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल के आइकन को दबा लें ताकि लेटेस्ट न्यूज़ आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। ग्रीन लाइन सुरजानी से शुरू होती है और नॉर्थ नाज़माबाद गोली मार से होते हुए नुमाइश पर आकर ख़त्म होती है, जिसको मैप में आप देख सकते हैं। नाजरीन, ये ग्रीन लाइन मेट्रो बस का फ़ाइनल तामीर शुदा एक स्टेशन है जो कि खूबसूरत डिज़ाइन पेश कर रहा है, जिसके अंदर मुसाफिरों के लिए वेटिंग प्लेस मौजूद है। और ये नाज़माबाद का एक एरिया है, एक स्टेशन है जिसके दोनों अतराफ से ट्रैफिक रवां दवां है। इन स्टेशंस का इंटरनल व्यू कुछ इस तरह का है और इनको जदीद तर्ज पर बनाया गया है। ओवरहेड ग्रीन लाइन के स्टेशंस कुछ इस तरह के होंगे, गो कि ये इसकी फ़ाइनल हालत तो नहीं, ताहम ये तकरीबन तमाम रूट्स पर कंप्लीट हैं जिनको आप देख सकते हैं। ये नाज़माबाद नंबर 7 है अपनी लोकेशन के हिसाब से, जहाँ से ग्रीन लाइन का रूट गुज़र रहा है। ये इम्तियाज़ शॉपिंग सेंटर के सामने का एरिया है जिसके दोनों अतराफ़ में आप देख सकते हैं, और ये रूट कंप्लीट हो चुका है। नाजरीन, MA जिन्ना रोड पर ग्रीन लाइन का काम ताहाल जारी है, जिसमें टाइम दरकार होगा। ओवरऑल ये मैक्सिमम कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेन्स के ज़रिए से अंडरपास को बनाया जा रहा है, जहाँ से ये मेट्रो ग्रीन लाइन गुज़रेगी और जामा क्लाथ तक ये जाएगी। नाजरीन, ग्रीन लाइन फ्लाई ओवर्स और ग्राउंड लेवल मिक्स पर बनी हुई है और इस रूट की कुल लंबाई 26 किलोमीटर है, और ये आप देख सकते हैं इसके फ्लाई ओवर को, और इसी तरह ये ग्राउंड लेवल पर भी काफ़ी बनी हुई है। नाजरीन, कराची में एक तवील अरसे के बाद तरक्याती काम देखने को मिल रहे हैं। दुआ है कि रब्बुल इज़्ज़त इसी तरह कराची और पाकिस्तान को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की दे।